दुनिया के सबसे खतरनाक कमांडो को देखिए। हर एक देश के पास अपनी स्पेशल फोर्स है। आज आप बिल्कुल भारत की ब्लैक कमांडो की तरह दिखने वाले साइबेरिया के कमांडो बाल्कन स्पेशल फोर्स को देख रहे हैं। इन कमांडो से इनका एक रिटायर ऑफिसर हेलो कर रहा है, मगर अभी केवल 5 सेकंड में देखिए इनसे कौन हेलो करता है। हर एक स्पेशल फोर्स के पास अपने सबसे बेहतरीन स्नाइपर होते हैं और इनका रुतबा सबसे अलग होता है। जहाँ पर ये छिपकर दुश्मन को निशाना बनाते हैं, वहाँ पर कोई इंसान तो क्या, इन्हें सैटेलाइट भी ढूंढ नहीं पाती, क्योंकि ये जवान जंगल में ऐसे छिप जाते हैं कि इन्हें कोई जानवर भी देख नहीं पाता।